घर के सेंटर पीस में भी डाल सकते हैं। ये ईरानी ओरिजिनल है, ये ईरानी ओरिजिनल ईरान है। इसको आप बेड के ऊपर डाल सकते हैं, बेडशीट बना सकते हैं, सेंटर पीस के तौर पे डाल सकते हैं। इसको धोएं जो करें, ये हैंडमेड है, ना खराब होती है ना कुछ होती है, बिल्कुल लाइट वेट वॉशेबल है, है, मतलब इसको वॉश वगैरह कर वॉशेबल है, सकते हर हैं। चीज है। 10-13 पूरे कमरे के पूरे लिए। हालों के लिए देखिए, ये चीज ना खराब होगा ना कुछ होगा। आप इसको हाल में डाल लें, धोए मशीन में। इसकी पाकिस्तान में ऑफिशियल वारंटी भी है 2 साल मुकम्मल। ये बहुत बड़ी मशीन है जिसके अंदर आप पूरा पूरा 2-2 कंबल डाल सकते हैं। देखें, ये हायर की है, 10 साल की वारंटी के साथ है। इसमें आपका यूजर मैनुअल भी दिया हुआ है। ये एक बटन दबाएंगे तो ये धोएगी भी एक की मशीन। अच्छा, ये इन्वर्टर है, यूपीएस पे भी चला सकते हैं, हॉट एंड कूल है, सोलर पे भी चला सकते हैं। मार्केट 95-90 का 88 का बिकता है। ये देखें, ये ड्रम डायमंड शेप में है, 10 kg की है, धोएगी भी सुखाएगी भी, ये पकाएगा भी, गर्म भी करेगा, हर चीज करेगा। ये ये देख 51 मॉडल है, 12 kg की मशीन है। इसमें ठंडा पानी का फंक्शन भी है, गर्म पानी का फंक्शन भी है। ठीक है, ये साइज देखें, ओए माशाल्लाह होए। इतनी बड़ी मशीन आपको नहीं मिलेगी। 15 kg की इसमें है। बड़े बड़े 2-2 कंबल धो सकते हैं। इसका खर्चा महीना 1000 रुपया बिजली का। ये देख इसकी यार बड़ी मशहूरी सुनी है। जी, ये यूरोप में जिसने वक्त गुजारा होता है वो ये मशीन लेता है। ठीक है, ये बिल्कुल। एयर ड्रायर है, ये बिल्कुल पानी को निकाल देता है, निचोड़ देता है। बीडीओ डबल इसमें गियर मोटर सिस्टम और इन्वर्टर मोटर लगा हुआ है। ये देखें, ये देखें, अब आपको जो बर्तन है वो नहीं धोने पड़ेंगे। इसके अंदर आपने डालना है, ये बर्तन धोएगी भी, साफ करके निकाल प्लेट के स्लेट निकालेगी शीशे। लिया। लेकिन वो हल्की चीज होती है, 2500 रुपए का है। 2500 रुपए। आ गया बुफे टाइप। ठीक है, जी, ये अतीक भाई सारा लाट में आता है। लाड में ये जेनवन चीज है, लाड में ये और आ नहीं सकती है। देखिए, प्रीटैच कवरेज। ये देखिए। इसमें आप अपनी मर्जी से टेम्परेचर इसका कंट्रोल कर सकते हैं, जितना कर सकते हैं। ठीक है, अच्छा, ये वेल 10 का ब्रांड का है, ड्रायर है, प्लस ठीक है, कलर है, प्लस ये सारी चीजें हैं। ये ओरिजिनल जबरदस्त। चीज है, ये ब्रांडेड ओरिजिनल चीज है। 12 से भी 14, ये 16 से भी प्रोफेशनल है, ज्यादा है। प्रोफेशनल चीज है। ठीक है, पूरी डिस्प्ले दी पूरा हुई है, डिस्प्ले दिया हुआ है। अच्छा, आरपीएम की तरह ये चलता है। देखें, जो सेलोन होते हैं जिस तरह यूरोप वगैरह में लोग यूज करते हैं। ठीक, मतलब मुकम्मल अप चीज एंड डाउन, जीरो आपको जीरो से ये भी दो बिल्कुल हफ्ते शेविंग इसके वाला है। चार्जिंग कहीं नहीं जाती है। अच्छा, डबल चीज है, जिस व्यूवर को चाहिए। कोलेक्स ओरिजिनल जर्मनी का ब्रांड। ठीक है, ठीक इसमें है, इलेक्ट्रिक स्लाइस कटर है, कद्दूकस, खीरा कटिंग करते हैं, सब्जी कटर है। इसके अंदर आप सेटरस निकाल सकते हैं। इलेक्ट्रिक, कोयला, गैस, इंडक्शन हर एक चीज पे चला सकते हैं। ठीक है। ओरिजिनल जर्मनी राइस कुकर, प्रेशर कुकर, ये सारे फीचर है। ये देखें, और अच्छा, इसका क्वालिटी चेक करें यार। ये देखें, आपने सेल्फ कुकिंग करने, अपना टाइमर सिस्टम लगा सकते हैं। इसमें भी पूरा सिस्टम है एक। अच्छा, ये इसमें देखें। मैं आपको दिखा रहा हूँ ऐसे कुछ नहीं। ये देखें, ये इसका आरपीएम है, चेक करें। ये जो बना है ओरिजिनल, जो ये ब्रांड का चीज है, जो ब्रांड को समझते हैं वो ये चीज ले ले। ये देखें, पाउडर कर बड़ी देगा, स्पीड है यार। बड़ा पाउडर कर देगा। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक ठाक, खैर खैरियत। तो आज आए हैं लाहौर में, और लाहौर में बहुत ही जबरदस्त अतीक भाई के पास है। आप देख सकते हैं यहाँ पे VCVIP इटली वाली और बाहर मुल्कों वाली बड़ी अच्छी मशीनें आई हुई हैं। ये फुली ऑटोमेटिक है। पाकिस्तान में इस तरह मशीन आपने कभी नहीं देखी, सबसे बड़ी मशीन आई है, वो भी बाहर से। अगर देख सकते हैं यहाँ पे चूल्हे भी अवेलेबल है। सबसे पहले हम चूल्हे का पूछेंगे, लेकिन पहले अतीक भाई से मुलाकात आपकी करवाते हैं और अतीक भाई का एड्रेस पूछते हैं। अतीक भाई अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अतीक भाई, सलाम। रमजान पैकेज लग गया है बड़े वाला। अभी ईद ईद का पैकेज दो, ईद ईद का की खुशी में। पैकेज लगा हुआ है। ये वीडियो स्किप ना करें, इसमें बहुत बिल्कुल, अच्छी चीजें दिखाए। जिसने दहेज के लिए लेना है, ये बेस्ट ऑफर है। इसमें इलेक्ट्रॉनिक्स, हम ग्राहकरी भी दिखाएंगे, मशीनें भी दिखाएंगे, और बेस्ट प्राइस है, वारंटी के साथ। वारंटी के साथ। वारंटी के साथ 10-10 साल वारंटी है। इसकी टेंशन होती है इसमें आपको ये देखो, ओरिजिनल ईरानी आपको क्या इसको कहते हैं? ये ईरानी कालीन है, ईरान में दरी कहते हैं, यहाँ पे कालीन कहते हैं। ये लाइट वेट होती है, हैंडमेड होती है। इसको ये दो आपको इसकी तफसील से दिखाएंगे। ये ये तफसील में देखिए जी। वीडियो, ये देखिए साइज देखिए, पूरा मल्ला इसमें बैठ जाए, पूरे फैमिली बैठ जाए, पूरे हाल में डाल लें, शादी हाल में डाले, हर चीज पे। ये और दो कमाल की बात, ये हैंड हैंडमेड है, ये हैंडमेड है। आपको ये ये भी टेंशन नहीं कि ये आप किसी बुजर से बनी है, ये ये हैंडमेड बनी है। हैंडमेड है। अतीक इसका भाई, ये चूल्हों के बारे में सबसे पहले बताएं, ये फिर हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। फहद भाई, ये तिकमा का 5 बर्नर का चूल्हा है, जापानी कंपनी, असेंबलिंग चाइना होती है। दूसरी बात ये, अगर आप कैनन का चूल्हा भी ले पाकिस्तानी 5 बर्नर का, 35,000 रुपए का है। बिल्कुल। हम आपकी व्यूअर को 17,500 में ऑफर कर रहे हैं। इससे फायदा उठा ले, ये चीज दोबारा इस प्राइस में आपको नहीं मिलेगी। अच्छा, ये सिर्फ 17,500 का 5 बर्नर का चूल्हा, इम्पोर्टेड। 17,500 का 5 बर्नर का। जी, उसके और ये बाद ये वाला दुबई का आ गया। ये इसमें सेंसर सिस्टम लगा होता है, अगर आग लगती है ऑटोमेटिक ऑफ हो जाता है। ठीक है, अच्छा, इसकी ऑफिशियल, इसकी वेबसाइट पे 48,500 प्राइस है, 31,000 रुपए का आपको मिल जाएगा। वेरी गुड। ये ये जी पास का है, दुबई का। इसका मॉडल आप सर्च कर ले, 32,500 प्राइस है, 23,000 रुपए का आपको मिल चलिए जाएगा। अतीक भाई, वीडियो स्टार्ट करते हैं हम। आप ये अतीक भाई सबसे पहले क्या चीज दिखा रहे हैं? तो फिर भाई, फात भाई आपको चीजें दिखाते हैं, काफी ज्यादा चीजें हैं। खास तौर पे ईरानी कलीन, जिसको ईरान में दरी बिल्कुल कहते हैं, बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल। लाइट वेट होता है।
ये हैंडमेड चीज होती है, ना खराब होता है ना कुछ होता है। इसको आप घर के सेंटर पीस में भी डाल सकते हैं। ये ईरानी ओरिजिनल है, ये ईरानी ओरिजिनल ईरान है। इसको आप बेड के ऊपर डाल सकते हैं, बेडशीट बना सकते हैं, सेंटर पीस के तौर पे डाल सकते हैं। इसको धोएं जो करें, ये हैंडमेड है, ना खराब होती है ना कुछ होती है, बिल्कुल लाइट वेट वॉशेबल है, है, मतलब इसको वॉश वगैरह कर वॉशेबल है, सकते हर हैं। चीज है। इसका अच्छा, डिजाइन और ये क्वालिटी देखे, ये जिस व्यूवर को चाहिए सिर्फ और सिर्फ 6,000 रुपए की मिलेगी। सिर्फ और सिर्फ 6,000 6,000 रुपए की। में इसके जी। साइजेस क्या ये होते हैं? 7-10 का साइज है। अगर किसी ने बड़ा कमरा है, किसी का हाल है, अभी जी, आपको दिखा रहा हूँ, ये चेक करें। ये देखें जी, बड़े हाल के लिए आपको चाहिए तो बड़े हाल के लिए ये वाला अवेलेबल है। ये ये देखें। देखें, ओहो हो, अच्छा अतीक भाई, इसका क्या साइज है? ये 10-13 साइज है। 10-13 पूरे कमरे के पूरे लिए? हालों के लिए देखिए, ये चीज चेक करें। तो अगर आप कारपेट भी लेते हैं ना, कारपेट इतना साइज का तकरीबन 20-25 हजार रुपए का आपका कारपेट बन जाता है। और अच्छा, ये हैंडमेड चीज है, इसको धोए मशीन में, हर चीज, ये ना खराब होगा ना कुछ होगा। अच्छा ये देखिए, मुकम्मल हैंडमेड बना हुआ, इसकी क्वालिटी हाँ, देखे और ये ये देख, फिनिशिंग देखे। और ये ये देख, देखिए, ये मुकम्मल चीज है, ये ना खराब होगा ना कुछ होगा। आप इसको हाल में डाल लें, धोए मशीन में, हर चीज कर सकते। 10-13 का साइज है। जिस ठीक है। व्यूवर को चाहिए सिर्फ 10,000 रुपए का, सिर्फ 10,000 का? सिर्फ 10,000 रुपए का। जबरदस्त हो गया, ये आज कमाल की ओरिजिनल चीज आपको यहाँ ओरिजिनल पे मिल चीजें रही आपको दिखा रहे हैं, चीजें काफी ज्यादा है। मैं है। आपको जी, कोशिश करता हूँ जूम करके दिखाता हूँ। बिल्कुल। अच्छा ये देखिए, कढ़ाइयों की बड़ी डिमांड थी। हाँ, इसकी ये डिमांड लेजर की तो कढ़ाइयाँ मार्केट में लोग कहते हैं हमें 4,000-4,500 का लिया, लेकिन वो हल्की चीज होती है, 2,500 रुपए का है। 2500 और रुपए हाँ का? हाँ, अच्छा आपने जेनवन चीज लेना है, जी, ये है। अच्छा, जेनवन ये चीज है। जेनवन चीज है ये, इलेक्ट्रिक, कोयला, गैस, इंडक्शन, हर चीज जेनवन 300। की क्या पहचान है? ये ओरिजिनल है। ये अच्छा, 300 गोल, ये ब्रांड की चीज है, लुक बाय लुक है, ठीक है ना, खराब होगा, डबल साइडेड है, ठीक है, ओरिजिनल चीज है। जिसको चाहिए 7,500 में डन करा लें। ठीक है। अच्छा इसके बाद ये जर्मनी का आ गया, बुफे टाइप, ठीक है। जी, ये हैंड क्राफ्ट जर्मनी का, आप जूम करके दिखा सकते हैं इसको। बिल्कुल, ये देखिए जी, 316 हैंड क्राफ्ट जर्मनी। ये बिल्कुल। पाकिस्तान में नहीं ना, किसी के पास है, आपको मिलेगी, देख लें। ये जिसको चाहिए 9,000 रुपए की मिलेगी। 9,000 और रुपए की इसमें ये मिलेगी। बड़ा साइज देख लें, ये 13-14 हजार की थी, आपकी ऊपर के लिए 10,000 रुपए की मिलेगी। और ये जबरदस्त हो चीज गया। हैंड क्राफ्ट जर्मन का ओरिजिनल है। ठीक है। ठीक है, इसके बाद मैं आपको दिखाता हूँ स्ट्रेटनर ड्रायर की। काफी ज्यादा डिमांड थी कि अच्छा जी, क्वालिटी का स्ट्रेटनर या ड्रायर दिखाया जाए। ये देखिए जी। ये आगे करना। अच्छा ये देखिए, ये ओरिजिनल ड्रायर है, जी, प्रोफेशनल चीज है। ठीक है, जिस व्यूवर को चाहिए 5,500 रुपए का मिलेगा। ड्रायर 1,500 रुपए का भी है, लेकिन ये जेनवन चीज है, जिसको चाहिए ये 5,500 रुपए का मिलेगा। ठीक अच्छा है। ये देखिए, ये प्रीटच का बड़ा प्रोफेशनल ड्रायर है। ये अतीक भाई सारा लाट में आता है? लाड में ये जेनवन चीज है, लाड में ये और आ नहीं सकती है। देखिए प्रीटच का ओरिजिनल है। अच्छा, ठीक है, दूसरी बात, इसका फिनिशिंग और ये वेट और क्वालिटी चेक करें। ये ये भी देखिए, 5,500 का मिलेगा, जिसको चाहिए। मेरे जबरदस्त। पास काफी ज्यादा रेंज है। अच्छा स्ट्रेटनर ये देखे, ये आपने टिकटॉक पे देखा, ये जोंगजो का बहुत हैवी स्ट्रेटनर है, ठीक है। जी, 6,000-6,500 रुपए का, जिसको चाहिए 3,500 रुपए में मिल जाएगा। 3500 रुपए में? अच्छा इसमें स्ट्रेटनर काफी क्वालिटी का, ये देखिए कितना स्लिम है। अतीक भाई यूपीएस से चला सकते हैं? ये यूपीएस हर चीज पे चल जाता है, ये बाल नहीं जलाएगा, अच्छा, बिल्कुल स्लिम चीज बना हुआ है। ये देखें, इसकी प्लेट सेरामिक वाली होती है? सिरेमिक है, पूरा डिस्प्ले, ये देखें, ये देखिए, मुकम्मल जबरदस्त, बिल्कुल स्लिम है। जिसको चाहिए 4,000 रुपए का मिलेगा। अच्छा ये जबरदस्त। देख ले आपने, जिसको चाहिए इसकी शॉर्ट स्क्रीन ऐसे ले लें, हम आपको दे देंगे। जेन्युइन चीजें मैं आपको दिखा रहा हूँ। अच्छा ठीक ये है, देखें, ये भी नया मॉडल है? ये नया, ये हमारे पास इम्पोर्टेड है। ये देखें, इसमें आप अपनी मर्जी से टेम्परेचर इसका कंट्रोल कर सकते हैं, जितना कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, ये वेल 10 का ब्रांड का है, ठीक है, 8,000-9,000 का मार्केट में बिकता है। जिसको चाहिए 4,000 का, इसको भी डन कर लें। अच्छा जबरदस्त। चीजें काफी ज्यादा है। अच्छा ड्रायर ये देखें, ये अजवा का ड्रायर, ये रिवा का ओरिजिनल ड्रायर है, प्लस ठीक है, कलर है, प्लस ये सारी चीजें हैं। ठीक है। 5,000 रुपए का मिलेगा इसको। 5,000 रुपए 5,000 में ओरिजिनल रिवा का, ये देखें। वाह, अच्छा ओरिजिनल ये देखें, अजवा का, अजवा का? ये दुबई में अगर जिसने वक्त गुजारा, ये ओरिजिनल अजवा का है। ठीक है, ये देखें, ठीक है, ये चेक करें, ये देखो जी, ये ओरिजिनल जबरदस्त, चीज है, ये ब्रांडेड, ये प्रोफेशनल चीज है। जिसको चाहिए 8,500 में मिल जाएगा। जबरदस्त अच्छा ब्रांड की चीजें ओरिजिनल काफी चीज। ज्यादा है। स्ट्रेटनर मेरे पास, जी, आपको शेविंग मशीन लोग मांग रहे थे, ये देखें क्या देख हाई भाई, इसके बारे में बड़ी तारीफ है। ये 10 in 1 ये है? ऑल इन वन है। ऑल ये इन वन? ऑल इन वन है, निकाई जापानी कंपनी है, समलिंग ठीक है, चाइना करता है पूरा। ये 10 in 1 मशीन है, मैं आपको दिखा देता हूँ ऐसे। ठीक है, ये ये देखें, देखिए जी, ऑल इन वन भी मिल गया। अच्छा ये देखें, ये प्रोफेशनल चीज है, जी, ये मुकम्मल चीज है, ठीक है। इसमें आप हेयर कट और सुलेट, शेविंग,
नोज हेयर हर एक चीज का मुकम्मल फीचर इसमें। आप ये सारे फिट का सारे मेटल में दिए हुए, ठीक है। अच्छा। ये आप 1 से 2 दिन इसकी चार्जिंग कहीं नहीं जाती है, देखिए अभी भी 100% चार्जिंग इसके अंदर है। ये जबरदस्त। प्रोफेशनल चीज है। ये 9-10 हजार का हम इधर सेल करते हैं आप कीवर के लिए, जिसको चाहिए होगा 5 हजार में इसको डन करा ले। 5,000 जी में ये ऑल इन वन वाला। ऑल इन वन। जबरदस्त हो गया, ठीक अच्छा है। मेरे पास ये देखें, ये क्वालिटी चेक करें और ये चीज देखें। ये ये कौन सी आपने है? फिलिप्स का देखा होगा, उसी का इससे इससे थोड़ा हल्का मॉडल है, वो 18 हजार रुपए का है, बिल्कुल। ठीक है। अच्छा ये देखिए इसमें चीजें देखिए कितनी है, पहले मैं आपको दिखा देता अच्छा, हूँ। इसमें साइजेस अवेलेबल है, हर जितने एक भी चीज साइज है जी ये देख सकते हैं। 2 नंबर से ले 0 साइज से लेकर और मेरे ख्याल ये 12 है कि 14 नंबर है, कौन सा बहुत नंबर है? साइज है, इतने आपने किसी ने नहीं दिखाए होंगे आपके व्यूअर्स में। अच्छा, इतने साइज है। ओए ओए, ये तो 12 से भी 14 ये 16 से भी प्रोफेशनल है, ज्यादा है। प्रोफेशनल चीज है, ठीक है। ठीक है। इसका ऑयल भी साथ दिया हुआ है कि आपने इसको जब साफ करना। अच्छा ठीक ये है। देखें, ये क्वालिटी चेक करें। ये इसमें देखिए। टर्बो का फीचर भी है, ठीक है। इसमें आप चाइल्ड लॉक सिस्टम भी है, पूरी डिस्प्ले दी पूरा हुई है, डिस्प्ले दिया हुआ है। अच्छा आरपीएम की तरह ये चलता देखें है। ये देखिए जी। फाज भाई, जबरदस्त। ये 18 हजार रुपए के सेल का फिलिप्स का मॉडल आता है, ये हम आपके व्यूअर को कितने का दे आप खुद बताएं, और यार ओरिजिनल चीज। 18,000 का आता है तो आपने ईद पैकेज लगा दें कोई यार। ये 9,500 रुपए का आपको व्यूअर को 50% डिस्काउंट मिल जी गया। 5 हजार रुपए का मिलेगा आपको। पाँच 70% डिस्काउंट मिल जी गया। 5 हजार रुपए का, ये देख लें आप सारा। ये थोड़ी जबरदस्त। लॉट में चीजें। अच्छा इससे भी हैवी लोग लेना चाह रहे हैं, मेरे पास है। ठीक भाई, वो इससे हैवी कौन सा होगा? मेरे पास है, ये अच्छा, देखिए। इससे भी हैवी। ये रिवाल और प्रो का है, ठीक है। ठीक है। ये सारा मेटल में बनता है। ये बहुत जो सेलोन होते हैं जिस तरह यूरोप वगैरह में लोग यूज करते हैं, ठीक है। ओए होए। ये एक दफा चार्ज कर ले, 1 हफ्ता इसकी चार्जिंग रहती है, ठीक है। तो अच्छा ये सारा मेटल में, ये आप जूम करके देखा, ये प्रोफेशनल है, ठीक है। प्रोफेशनल चीज है। इसका इधर से ये मैंने ऑन किया, ये इसका प्लेट मोटी है और आपने ब्रेक करनी है, अच्छा, ये मतलब मुकम्मल अप चीज है। एंड डाउन आप जीरो ऑन हो, जीरो सी ये भी दो बिल्कुल हफ्ते शेविंग इसकी वाला है। चार्जिंग कहीं नहीं जाती है। अच्छा। ये जिस व्यूवर को चाहिए 8,500 मिल जाएगी आप। 8,500 रुपए में। जी वेरी गुड यार, ठीक भाई, मजा आ गया। फ्लेक्स ओरिजिनल जर्मनी का कंटेनर में स्टॉक आया हुआ है, बल्कि आपको एक एक चीज दिखाते भी हैं, उसका डेमो भी चीज करके दिखाते हैं। अच्छा, आप इसका मेड भी कर सकते हैं, ये देखें। ये देखिए जी, कोलेक्स वाला। ये जर्मनी का जबरदस्त। ओरिजिनल, ठीक है। अच्छा ठीक ये है। गारमेंट स्टीमर जो है ना, ये जी। हर किस्म के कपड़े को करेगा। ठीक है। 2 लीटर इसकी वाटर कैपेसिटी है, इसका डबल स्टैंड है। 18,500 का है, जिस व्यूवर को चाहिए 13 हजार में इसको डन करा ले। 13,000 रुपए में। 13 हजार में ओरिजिनल कोलेक्स का जर्मन का, ठीक है। ठीक है। अच्छा फाद भाई, ये डीप फ्रायर देखे 5 लीटर का डबल बास्केट के साथ है। ये आप कमर्शियल यूज कर सकते हैं, कमर्शियल डीप भी फ्रायर। यूज कर सकते हैं, हर चीज डबल है। अच्छा। डबल चीज है, जिस व्यूवर को चाहिए। कोलेक्स ओरिजिनल जर्मनी का ब्रांड है, आप जूम करके दिखा सकते हैं हर ये चीज। देखिए जी, जिस जर्मनी। व्यूवर को चाहिए 13,500 में तेरह मिलेगा। हजार पाँच सौ में जी आपको कोलेक्स अब वाला मैं मिल रहा आपको इसकी फुट पैटर्न दिखाता हूँ, इधर है। आए, दिखाएं जी। इधर से आए। ये देखिए जी। ये लगा होगा, ये ऑल इन वन फूड फूड फैक्ट्री है, ठीक है। ये जी। कमर्शियल मोटर है, इसमें टाइमर भी लगा सकते हैं, स्पीड भी है, आरबीएम भी है, ठीक है। जबरदस्त। ये आपको किसी वीडियो ने दिखाया ना, किसी के पास है, ठीक है। इसकी शेप को आप तस्वीर ले ले, जिस व्यूवर को दोबारा नहीं। इसका ये चॉपर जो है ना, बड़ा चॉपर है। इसमें आपने जो चर्बी वाला गोश्त होता है वो निकालता है। ठीक इसमें है। इलेक्ट्रिक स्लाइस कटर है, कद्दूकस कीरा कटिंग करते हैं, सब्जी कटर है इसके अंदर। आप सेट्रस निकाल सकते हैं, माल्टे का सिस्टम भी इसके अंदर है, इसके अंदर मसाला ग्राइंडर भी है। जिस जबरदस्त। व्यूवर को चाहिए मुकम्मल 14,500 का मिलेगा। 14,500 अच्छा रुपये इसमें आपका फिर मुकम्मल। ये फूड बैटरी है ब्राउन की, जी। ठीक है। ये सारा कुछ इसी के अंदर है, ये 15,000 रुपए में आपको मिल जाएगी 15,000 रुपए में। मुकम्मल फूड फैक्ट्री। ठीक है। अच्छा ये कूलेक्स का है, प्रेशर कुकर है जर्मनी का। जी। ये 18,500 हमने यहाँ पे प्राइस निकाली फिक्स। आपकी वीवर के लिए सिर्फ 4 या 5 पीस पड़े, जिस वीवर आपको स्टील नॉन स्टिक है ना, जिसमें खाना जले ना चिपके। इलेक्ट्रिक, कोयला, गैस, इंडक्शन हर एक चीज पे चला सकते हैं। ठीक है। ओरिजिनल जर्मनी का है, दिखा दे जूम ये करके। देखिए जी, सिर्फ और सिर्फ 14,500 का आपको। 14,500 में लोग जी 18-18, 20-20 का सेल करते हैं। छोड़ दे बस आप। अच्छा ये ये देखे, ये देखिए। कोलेक्स का है, ये भी बिल्कुल। जर्मनी का ओरिजिनल प्रोडक्ट है। ये ठीक है। राइस कुकर भी है, जी। ठीक है। राइस कुकर भी है, प्लस एयर वो जो राइस कुकर, प्रेशर कुकर, ये सारे फीचर है, ये देखें। और अच्छा। इसका क्वालिटी चेक करे यार। ये देखिए, अच्छा फुल इसके डिजिटल अंदर में। बहुत सिस्टम है। चिकन आप सूप बनाना है, आपने राइस करना है, आपने बेक करना है, आपने प्रीसेट करना है, आपने सूप बनाना है,
आपने सेल्फ कुकिंग करने अपना टाइमर सिस्टम लगा सकते हैं। इसमें भी पूरा सिस्टम है एक। इसमें है। आप सब्जियां पका लें, गोश्त पका लें, आप राइस कर लें, हर एक चीज है। ठीक है। 22,500 इसकी मार्केट प्राइस है। अगर जहां से मिलेगा आपके ऊपर को हम 16,000 का देंगे। 16,000 का। जी, सिर्फ 2 पीस पड़े हुए हैं, ये देख लें। जबरदस्त हो गया। ये आप देख लें, ये नया मॉडल आ चुका है कोलेक्स अच्छा का जी। अच्छा, ये देखें, ये रेड का अमेजोन का है, ठीक है। जी अमेजोन में आता है, ये बनाता तो चाइना ही है, लेकिन ये यूरोप स्टैंडर्ड का माल है सारा। इसके अंदर है क्या क्या, इसके अंदर ये बीटर है, ठीक है। इसके अंदर ये बॉल है, हैंड ठीक है। ब्लेंडर है और चॉपर है। अच्छा, चॉपर भी है। चॉपर भी है, और ये क्वालिटी चेक करें यार, ये देखें, वो देखें उसको क्या हाल कर दिया। हाय हाय हाय, आपने इसको सारा खराब कर अच्छा, दिया। ये इसमें देखिए, मैं आपको दिखा रहा हूँ वैसे कुछ नहीं, ये देखें, ये इसका आरपीएम है। इससे ज्यादा और स्लो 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 भी तेज कर होता सकते है। हैं। अच्छा, ये चॉपर हो गया, ये इसका बीटर हैंड ब्लेंडर हो गया, ठीक है। ये इसका बीटर हो गया। ये वीडियो जरा लेंथी हो जाए, लेकिन स्किप ना करें, आपकी नहीं नहीं, आपके स्किप बहुत करने बहुत वाले नहीं है फायदे। ये अतीक देखें, भाई। ये देखिए। जिसने दहेज में देना एक दफा की चीज है, बस लाइफ टाइम की चीज है। आपके स्क्रीन पे नंबर चल रहे होंगे, आप शॉर्ट स्क्रीन लेके व्हाट्सअप कर दें। 9,500 का, जिस व्यूवर को चाहिए 6,000 रुपए में डन करा, जबरदस्त हो सारा गया। कुछ आपको मिल जाएगा 6,000 ठीक रुपए में। है। अच्छा फहद भाई, ये देखें, ये ब्लेंडर आ गया। लोग तो बेचते हैं 5-6 हजार रुपए का, लेकिन वो हाई क्वालिटी चीज नहीं है। ये कोलेक्स के ओरिजिनल जर्मनी का, जी। ये कमर्शियल लेवल का चीज है। मैं आपको इसका दिखा देता हूँ जूम करके। ये मतलब कमर्शियल भी यूज कर सकते हैं, ये हाँ, स्लो नहीं होता। ये कॉपर मोटर में ठीक 2.5 है। लीटर का है, जर्मनी का ओरिजिनल चीज है। असेंबलिंग चाइना होती है। 2 प्लस ब्लेंडर प्लस ग्राइंडर है इसके साथ। अच्छा, आपने बहुत चेक किए होंगे, इसकी स्पीड चेक करें। जबरदस्त हो गया। ये इतनी, ये इसका जो आरपीएम है ना, बहुत हाई आरपीएम है। पता नहीं कितने इसका आरपीएम है। ये 1 सेकंड में कितने हजार दफा धुलती है। देखिए, ओरिजिनल जर्मनी की चीज, ये जेन्युइन जो चीज होती है, जबरदस्त। इस तरह ये देखें। ये इसके साथ मसाला जबरदस्त। ग्राइंडर भी है, जिस व्यूवर को चाहिए 8,500 में डन करा आठ दें। हजार पाँच सौ में ओरिजिनल कोलेक्स। अच्छा, कमर्शियल ब्लेंडर मैं आपको दिखाता हूँ, वो लाऊं। ये देखिए जी, कमर्शियल ब्लेंडर आ ये गया। कोलेक्स का। अच्छा, इसमें है क्या क्या, जी। इसमें आप आइस क्रैश कर सकते हैं, आइसक्रीम बना सकते हैं, स्मूथी कर सकते हैं, एक्सट्रैक्ट कर सकते हैं, सॉस बना सकते हैं, और इसके अंदर प्योर बना सकते हैं। इसमें आप मक्खन तैयार कर सकते हैं, इसमें आप बटर बना सकते हैं। हर चीज। अच्छा, इसका ये देखें, 32,000 आरपीएम है। 32,000 आरपीएम, एक बत्तीस सेकंड में हजार 32,000 दफा इस यूज साइड पे घूमती है, और 32,000 इस दफा। और इसके ब्लेड ये देखें, क्या खतरनाक ब्लेड लगा हुआ है, जर्मनी का है, ठीक है। ये कमर्शियल ब्लेंडर है। अच्छा, ये देखें, ये ब्रास है सारा। अच्छा। इसका जग का वेट देखें, और ये क्वालिटी चेक करें यार, इधर देखें। अच्छा, इतने बड़े बड़े ब्लेड, इसमें ये 6 ब्लेड है। अच्छा अच्छा, ये कमर्शियल चीज है, कमर्शियल जिसने लेना है, और ओरिजिनल जर्मनी का। आप मेट दिखा सकते हैं, ये देखिए, ये आपको ओरिजिनल जर्मनी वाला नजर आएगा। ठीक है। असेंबलिंग चाइना होती है, जो बना है ओरिजिनल, जो ये ब्रांड का चीज है, जो ब्रांड को समझते हैं वो ये चीज ले ले। ये देखें। ओए, जबरदस्त। अच्छा, इसकी प्राइस अगर मार्केट में मिलेगा 35-40 हजार रुपए, क्योंकि ये कमर्शियल ब्लेंडर है। ठीक है। हम आपके ऊपर को देंगे 25,000 रुपए का। 25,000 का जी, हाई स्पीड ब्लेंडर। ये कमर्शियल ब्लेंडर है। ठीक है। जिस व्यूवर को चाहिए 2 पीस है मेरे पास। सिर्फ 2 ही पीस पड़े। कितने का मिलेगा? 25,000 जी, 15,500 का फाइनल। फाइनल। 15,500। जबरदस्त हो गया। ठीक उठाओ है। इसको। अच्छा, लो, ये लो, ग्राइंडर आगे कर। अच्छा, ओरिजिनल कोलेक्स का ग्राइंडर, इसका डब्बा भी दिखाता हूँ, 250 ग्राम का। 250 ग्राम का जी, ओरिजिनल कोलेक्स का है, पत्थर भी इस जी से कर ले। पत्थर, ये ओरिजिनल जैनवन। इसके आरबीएम भी दिखाता हूँ, इसकी स्पीड भी दिखाता हूँ, ठीक है। ये 250 ग्राम है, लेकिन 300 से भी ज्यादा साइज है, ठीक है। जो आप बाहर से लेते हैं। ये देखें, ये देखिए। ओए होए, यकीन करे, इसमें पत्थर डाले, पत्थर ये आपको बिल्कुल जेन्युइन है, ये कॉपी करेगा। शॉपी नहीं है जो आपको दिखाते हैं। जिसको चाहिए 10,000 रुपये में मिल जाएगा। 10,000 रुपए जी। में अच्छा, 250 ग्राम वाला। जी। अच्छा, ये जो है 300, लेकिन ये 400 से बड़ा साइज है। ठीक है। ये इसका आरबीएम में मैं दिखाता हूँ, चीज भी दिखाता हूँ मैं इधर का। ये देखो जी, ये उससे बड़ा है। बिस्मिल्लाह, इसकी स्पीड चेक करो। पाउडर कर बड़ी देगा, स्पीड है यार। बड़ा पाउडर कर देगा। ये बड़ी जिस स्पीड वीवर है। को चाहिए, जो प्रोफेशनल है या
कीम का काम करते हैं, खजूर की किटकी निकालती है। हर एक दफा की जिस वीवर को चाहिए ये डन करा ले 13,500 में। 13,500 में, वेरी गुड यार। फाद भाई ये देखो वॉशिंग मशीन आ गई है, मिडास की, इटली की कंपनी है, इसकी पाकिस्तान में ऑफिशियल वारंटी भी है 2 साल मुकम्मल। ये बहुत बड़ी मशीन है जिसके अंदर आप पूरा पूरा दो कंबल डाल सकते हैं। देखें जिसने देज में देना, और ये प्योर प्लास्टिक में अनब्रेकेबल है। ठीक है, ठीक है। और इसकी 2 साल वारंटी है, मुकम्मल इन्वर्टर है, यूपीएस वगैरह पे भी चला सकते हैं, इसका खर्चा बिल्कुल कम है। इसके साथ ये स्पिनर भी है। ठीक है, इस सेट की प्राइस 70,000 रुपए हमने रखी है हमारे सेट की प्राइस। जी, हम शॉप पे इधर 70,000 सेल करते हैं, लेकिन आपकी वो रमजान ऑफर है, ये पूरा पेयर जिसको चाहिए 50,000 में मिल जाएगा। 50,000 में दोनों मिल जाएंगे जिस वीवर को चाहिए। ठीक है। उसके बाद हम आपको ऑटोमेटिक मशीन दिखाते हैं, वन टच वाली। ये हायर की है, 10 साल की वारंटी के साथ है। इसमें आपका यूजर मैनुअल भी दिया हुआ है। ये एक बटन दबाएंगे तो ये धोएगी भी एक की मशीन, सुखाएगी भी, सब कुछ खुद ही करेगी, एक की मशीन करेगी। ठीक है, ये देखें, ये इन्वर्टर है, यूपीएस पे भी चला सकते हैं, हॉट एंड कूल है, सोलर पे भी चला सकते हैं। सिर्फ और सिर्फ 65,000 का मिलेगा। 8.5 kg की है इन्वर्टर, 10 साल की वारंटी के साथ, फुली ऑटोमेटिक 10 साल की वारंटी जी। के साथ। इसके बाद ये 10 kg की आ गई है, मार्केट 95 90 का 88 का बिकता है। ये देखें, ये ड्रम डायमंड शेप में है, 10 kg की है, धोएगी भी सुखाएगी भी, एयर सिस्टम भी है, इको सिस्टम भी है, सब कुछ इसके अंदर है। 10 साल की वारंटी है, 70,000 रुपए में आपको मिल जाएगी। वेरी गुड, 70,000 में आपको मिल रही है, जबरदस्त। अच्छा, मैं आपको ओवन एक दिखाता हूँ। जो लोग मांग रहे थे कि हमने दहेज में देने, जो ऐसा ओवन पाकिस्तान में पहली दफा है जिसके अंदर आप स्टील का बर्तन रख सकते हैं। बिल्कुल, आपको कोई भी नहीं कहेगा कि आप ओवन में स्टील का बर्तन रखें। स्टील का बर्तन ओवन में कैसे रखेंगे? ये रख सकते हैं, क्योंकि ये एसएस में सारा बना हुआ है। दिखाएं, ये पकाएगा भी, गर्म भी करेगा, हर चीज करेगा। ये मुकम्मल 2 साल की वारंटी। मार्केट प्राइस दराज के भी चक्कर है 48,000 रुपए है। आप कितने का देंगे? हम आपके ऊपर को देंगे सिर्फ और सिर्फ 32,500। 32,500। और ये बड़ा साइज आ गया 36 लीटर का, ये 35,000 का मिलेगा। पकाएगा भी, गर्म भी करेगा, हर चीज करेगा, जबरदस्त। आए मैं आपको इटली की वॉशिंग मशीनें दिखाता हूँ। इटली की जी, मुकम्मल ऑटोमेटिक। ठीक है, इधर है, ये 51 मॉडल है, 12 kg की मशीन है। इसमें ठंडा पानी का फंक्शन भी है, गर्म पानी का फंक्शन भी है। ठीक है, ये धोएगी भी, सुखाएगी भी, और इटली की है। इसकी तकरीबन 12 साल से वारंटी है पूरे पाकिस्तान में। और इसमें गियर मोटर लगा हुआ है, अगर आप ज्यादा कपड़े डालेंगे तब भी ये चलेगी। मतलब गियर लगी हुई जी, गियर सिस्टम है। इसकी मार्केट प्राइस 1,35,000 1,40,000 है। जिस व्यूवर को चाहिए 15 का देंगे हम। हमारे पास ऑफिशियल वारंटी, हर चीज आपको इसकी मिलेगी। जबरदस्त। उसके बाद ये 15 kg की मशीन दिखा रहा हूँ। अगर आपने कंबल वगैरह धोना है, आपको बड़ी मशीन चाहिए, ये देखें, बिस्मिल्लाहिर्रहमान, ये दिखाएं, ये साइज देखें, इतनी बड़ी मशीन आपको नहीं मिलेगी। 15 kg की है। पूरे पूरे कंबल डालें, बड़े बड़े कंबल धो लें। ये इन्वर्टर है, गियर सिस्टम है, धोएगी भी, सुखाएगी भी, और हॉट एंड कूल, सोलर से चलाए, यूपीएस से चलाए, हर एक चीज से चलाए। 1,65,000 है, जिसको चाहिए 30 में आपको डन कर लें हमसे, और 10 साल की वारंटी के साथ। जबरदस्त हो गया। फिर मैं आपको एक मशीन दिखाता हूँ जो पाकिस्तान में सबसे बड़ी मशीन हमारे पास है ऑटोमेटिक में। ये देखें, पाकिस्तान में सबसे बड़ी, हाँ, ये 18 kg है। ठीक है, 18 kg। इसमें 2 कंबल एट अ टाइम आप डाल सकते हैं, धो सकते हैं। ये देखें, ये देखें, करके दिखाएं, पूरा बंदा अंदर चला जाएगा, इतनी मशीन है। ओए। ये हॉट एंड कूल का फंक्शन भी है, और सोलर भी है, इन्वर्टर भी है, 10 साल वारंटी भी है। बड़े बड़े 2 कंबल धो सकते हैं। इसका खर्चा महीना 1,000 रुपए है बिजली का। 1,000 रुपए जी, डेली 10 घंटे चले। ये 2,20,000 2,10,000 साबन मार्केट में मिलती है। हमसे जो भी लेगा 1,55,000 रुपए में हम उसको दे देंगे, डबल प्रॉफिट हो गया। अच्छा, दूसरी बात, फ्रंट लोड में भी हमारे पास मशीनें, इसकी यार बड़ी मशहूरी सुनी है। जी, ये यूरोप में जिसने वक्त गुजारा होता है वो ये मशीन लेता है। ठीक है, ये एयर ड्रायर है, ये बिल्कुल पानी को निकाल देता है, निचोड़ देता है। ये धोएगी भी, सुखाएगी भी। ये 9 kg के, लेकिन पाकिस्तान के हायर के मुकाबले में 12 kg है। जिसको चाहिए 1,55,000 रुपए मिल जाएगी। अच्छा, ये 12 kg इन्वर्टर आ गई, 15 kg जितना ड्रॉप। ये बीडीओ डबल, इसमें गियर मोटर सिस्टम और इन्वर्टर मोटर लगा हुआ है। ये देखें, ठीक है, ये इन्वर्टर है 12 kg के, लेकिन साइज 15 kg जितना है। ये जिसको चाहिए मार्केट 220 प्राइस है, आपके ऊपर को देंगे 185 की। ठीक है। अच्छा, ये डिश वॉशर आ गया। अब आपको जो बर्तन है नहीं धोने पड़ेंगे, इसके अंदर आपने डालना है। ये बर्तन धोएगी भी, साफ करके निकाल शीशे वाले, हर चीज इसके अंदर आपने बर्तन रखने हैं। इसमें गिलास, चम्मच वगैरह सारा कुछ इसके अंदर रख लेना है, और इसने साफ करके निकाल देने हैं। ये मिडास का है, इसकी 12 साल वारंटी। मार्केट प्राइस 82, इसके 1,82,000 है। जिसको चाहिए 1,45,000 मिल जाएगी। जबरदस्त। एयर फ्रायर पे आते हैं जी। ये 99% एयर फ्रायर है। देखें, ये 3 प्लग में बना हुआ है, फ्यूज सिस्टम है, खराब भी नहीं होगा।
अच्छा ये मैंने ऑन कर दिया, इसमें सारा कुछ ऑटोमेटिक सिस्टम है और डबल बास्केट है। डबल बास्केट है, दो जी भी सकते हैं। जी। ठीक है। 22,500 प्राइस है। मेरे पास सिर्फ 15 पीस पड़े, रमजान ऑफर है, जिसको चाहिए 15,500 में डन करा दें। 15,500 में एयर फ्रायर। एयर फ्रायर यार अतीक भाई 15,500 में। मजा आ गया यार, मजा आ गया रमजान चीजों पैकेज का। का यकीन करे, जबरदस्त हो गया। इसके अलावा हमारे पास काफ़ी ज़्यादा और चीज़ें हैं। व्यूवर को जो चाहिए, आप हमारा स्क्रीन पे नंबर चल रहे हैं, पूरे पाकिस्तान में डिलीवरी करते हैं। हमारा नंबर है, अगर ऑनलाइन किसी ने ऑर्डर करना है, जो चीज़ पसंद आती है उसकी शॉर्ट स्क्रीन व्हाट्सअप करते हैं 0340 42 96 595। एड्रेस हमारा जो एड्रेस आना चाहिए उसको क्या डिस्काउंट मिलेगा? लाहौर में जो आ सकते हैं, जो 1.5 से 2 लाख रुपए खरीदारी करेंगे उनको गिफ्ट भी मिलेगा, डिस्काउंट भी करेंगे। दूसरी बात, ये सेल प्राइस वैसे रमजान ऑफर में लगी हुई है। हमारा जो एड्रेस है लाहौर में फतेहगढ़ कनाल बैंक सोसाइटी नज़ मिजान बैंक के साथ है। थैंक यू अतीक भाई, आपसे और हमारे व्यूअर्स से इजाजत चाहते हैं। अपना बहुत सारा ख्याल रखिए, दुआ में याद रखें। अल्लाह हाफ़िज़।